गाइस कुछ देखो ये अभी हुआ है 91 और जो कि फुल्ली शॉर्ट है। और इसमें जब इसको जब मैंने ट्रेस किया तो इसको जो है मेरी समझ में नहीं आया कि इसमें समस्या कहाँ है। अब देखिए जो मैं बैटरी के पॉजिटिव पे वोल्टेज दिए हूँ और यहाँ रीडिंग देखिए मशीन की ये है। और इसके साइड में मैंने सेकेंडरी कॉयल निकाली बीपीएच का जो कॉयल है उस पर मैंने वोल्टेज दिया। तो आप देखिए वोल्टेज यहाँ भी कंडीशन ये है वोल्टेज की, मतलब समझ में नहीं आ रहा है क्या इसमें। तो कोई बता सकता है इसमें क्या हो सकता है। ये पावर बैंक है। इसके बाद मैं इसका कल सलूशन भी डाल दूंगा और कोई कमेंट में बता सकता है इसमें कहाँ शॉर्टिंग हो सकती है। टोटल ही दोनों जगह शॉर्ट है। और देखिए सीपीयू की जो जाली है वो लगी हुई है और इसके साथ ही यहाँ इस प्रकार से चल रहा है दोनों। देखिए टोटल वोल्टेज जो है इसमें वोल्टेज इतने लिया है, चाहे बैटरी कनेक्टर पर लगा दो चाहे वहाँ भी लगा दो इतना ही है। इसके बाद देखिए इसकी जो मैं कंडीशन बताता हूँ, कंडीशन ओके है। सिर्फ मैंने नेटवर्क का शील्ड खोला कि यहाँ शॉर्टिंग ना हो।